GT कॉन्टिनेंटल में एक और प्रॉब्लम है, ठीक है। ये चैन जो है ये बीच बीच में जब स्पीड में चलती है तो कट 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 आवाज़ करती है, ठीक है। तो इसके लिए सॉल्यूशन ये है कि जो चैन लॉक है इसको अपन को चेंज करना पड़ेगा। चैन लॉक चेंज कैसे करते हैं, इसके लिए ना इस चक्का को पहले इधर पे आप ले आ लीजिए, इस जगह पे। मतलब ये जो चैन है इसमें एक लॉक लगा होगा, ये देखिए मिल गया, ये लॉक है, ठीक, ये वाला लॉक, ठीक। ये लॉक को अपन को खोल के इसको चेंज कर देना है। ये देखिए समझ में आ रहा है ढीलापन, ठीक है। ये लॉक खोलेगा तो दिखाते हैं पुराने लॉक और नए लॉक में डिफरेंस क्या है, क्या दिक्कत है। चलिए इसको खोलना चालू करते हैं। गरम है, गरम है सिलेंडर। अच्छा साइलेंसर, वहाँ से अगर नहीं बने तो उसको नीचे से ले आके ऐसे खोल लीजिए। देखिए लॉक खुला, लॉक की पट्टी खुल गई है और ये लॉक निकल रहा है यहाँ से, ये लॉक निकल आया। हल्का फुल्का है, देखिए 1 मिनट इसको ऑटो फोकस में डालते हैं। ये कट गया है, ये कट गया है, ठीक है। पकड़ना इसको, और ये नया लॉक, ये देखिए नया लॉक में रबड़ है और इसमें रबर जो है रबर कट के अलग हो चुकी है। ये नए लॉक में रबर रहती है जो दोनों साइड से लगेगी, इसमें अपन लगा देंगे। देखिए 4 रबड़ लगती है, इसमें एक ही रबड़ है। देखिए लॉक लग रहा है, ये प्लास से दबा के इसको लॉक बैठा देंगे। देखिए चैन लॉक लगने के बाद 1 मिनट चालू नहीं करना, नहीं मत, हाँ रुक जाना। ये लॉक लग गया, देखिए येलो येलो अलग से ही दिख रहा होगा, ये इसमें रबड़ लग गई है, ठीक है। ये कट कट करना बंद हो जाएगा। अब इसको चैन हल्के से टाइट करके ऑयलिंग कर देंगे। ऑयलिंग है लेकिन फिर भी थोड़ा सा और ऑयलिंग करेंगे। चलो चालू करो। गियर में डाल के इसको थोड़ा थोड़ा ऑयलिंग कर दे रहे हैं, फिर इसके बाद चैन टाइट करेंगे। वारिस बाबा टेस्ट ड्राइव, इसका नाम बाबा इसलिए रखा गया है क्योंकि ये काला है, काला इक्वल्स टू बाबा। जा रहा है टेस्ट ड्राइव में।